गुड टाइम से दोस्तों, मैं आसिफ शेख IMC डायमंड स्टार एसोसिएट 18 साल एलोपैथी ट्रेनर। और आज आपके बीच यहाँ पे इरफान सर के यहाँ पे जो आज IBM हमने किया तो कुछ रिजल्ट हम आपके सामने शेयर करना चाहते हैं। तो सर IMC एसोसिएट है जिनका नाम इरफान सर और ये टेलर भी है पेशे से। तो एक रिजल्ट इनको मिला है तो वो शेयर करेंगे आपके सामने, देखते रहिए। बताइए सर। पेशेंट था बिहार में नवादा से, नवादा गाँव में नवादा पे उनके वो दोस्त हैं, उनका अपने यहाँ काम करता है टेलर। उसके अब वो खांसी थी करीब 1.5 महीने। अब वो बैठ नहीं थी, छोटे मोटे डॉक्टर को बता रहे नहीं, फायदा नहीं हो रहा था। आप बोले वो थोड़ा रो रहा था, बोले मेरा अब्बू का था, डर लग रहा, बोले मेरे को क्योंकि उनको टीवी ना हो जाए। टीवी ना हो तो बोला एक काम कर तू, मैंने बात है कि आयुर्वेदिक दवा है मैंने इसमें से पढ़ा उसमें तुलसी शहद में मिलाकर खांसी के लिए देने का लिखा हुआ था जी। मैंने फोटो निकाला, कॉपी दिया, मैंने उसको स्टोर लोकेशन भी बता दिया कि भाई फलानी जगह तेरा नजदीक भी स्टोर है, IMC के वहाँ से ये दवाई ले लो। उन्होंने लिए 3 या 4 दिन में उसको रिटर्न कॉल आया, बोले आप पूरी खांसी ठीक। देखिए कि आज हमारी तुलसी का रिजल्ट हमारे एसोसिएट हमारे इरफान सर खर्चा कर दिया 10,000 रुपए लगा चुके थे 1.5 महीने के अंदर। 1.5 महीने में। तुलसी के रिजल्ट देखो सर कि 1.5 महीने में 10,000 रुपए लग गए। सामने वाला यहाँ नहीं बिहार से था और हमारे इरफान सर ने जब इसमें से उनको बताया कि आप तुलसी के साथ शहद लो और लोकेशन बताया यहाँ से लेके आओ मेरे आईडी पे, तो रिजल्ट मिल गया और वो आईडी हमारे इरफान सर को मिल चुकी है। तो सर आपका कॉन्ग्रेचुलेशन, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे यूट्यूब चैनल पे आने के लिए। गुड टाइम से दोस्तों।